दोस्तों, बदलते मौसम में इस समय सबको रंगों खेला गया है। सर्दी जुकाम, थोड़ा मौसम भी चेंज हो गया, गर्मी बहुत तेज हुई, फिर अब पानी गिरा, ठंडी हवाएं चल रही हैं। तो ये तेज पत्ता है और हम लाए हैं तुलसी दल, और ये हमारी है गुड़, ये हमारी है काली मिर्च। इन सबको मैं कूट करके एक में डालूंगी और थोड़ा चुटकी भर नमक। तो मैं बनाऊंगी स्वादानुसार काढ़ा, नमक डालूंगी स्वादानुसार, मतलब गलत मुंह से निकल गया। तो इसमें तेज पत्ता, गुड़, नमक, तुलसी दल हमने चढ़ा दिया है। थोड़ी देर पकेगा, फिर इसको मैं पीऊँगी। तो मेरा ये पक गया है, देखिए इसका कलर ऐसा आ गया है। मैं छान रही हूँ, तो आप भी पीजिए, बच्चों को पिलाइए, सभी को ये फायदा करेगा। मैं गैस बंद कर रही हूँ। कुछ इस तरीके का हो गया है, क्योंकि दवाई इस समय खाओ तो खुश्की हो जाती है, बहुत ज़्यादा कफ जम जैसा जाकर सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। हम बड़ों को तो अपना समझ जाते हैं, क्योंकि बच्चे अपना कुछ समझ नहीं पाते, वो एकदम छटपटाने जैसे लगते हैं। तो खांसी एकदम तेज आएगी तो सर दर्द करने लगता है, एकदम पूरे शरीर को हिला के खांसी रख देती है। तो इस काढ़े को पीना है। दिन में 2 से 3 बार आप पिए, सुबह पी लें, दोपहर में पी लें और शाम को सोने के पहले। आपको हो सकता है एक दिन में ही फ़ायदा हो जाए, ना हो तो थोड़ी थोड़ी करके 2-3 दिन तक पीते रहें। इसमें कोई नुकसान वाली चीज़ नहीं है, मैंने आपको सब दिखा दिया। और ये जो चीज़ें डाली गई हैं लगभग हर घर में मिल जाएंगी आसानी से। तो आप लोग इसको ज़रूर एक बार पीना।